ये प्राणायाम आप लोग करेंगे तो कोल्ड कफ नहीं होगा, शरीर ऊर्जावान रहेगा और साथ ही साथ हमारा जो इम्यूनिटी जो सिस्टम है, रोग प्रतिरोधक जो क्षमता है वो बढ़ेगी। तो इस प्राणायाम का नाम है भस्त्रिका प्राणायाम। अनेकों तरह से होता है, इसका एक सिंपल सा वेरिएशन मैं अभी बताऊंगा। सुखासन में बैठ जाएं, किसी भी जो कंफर्ट आपको लगे जिस भी आसन में, दोनों हाथों को ऊपर करते हुए इस तरह से इनहेल करना है और मुट्ठियां बंद करते हुए हाथ शोल्डर के पास लेके आएंगे, मुट्ठियां शोल्डर के पास लेके आएंगे तो एक्सेल करना है। देखिए एक बार, ऊपर हाथ खुलेंगे, नीचे मुट्ठियां बंद होते हुए इस तरह से आएंगे, इनहेल एक्सेल। इस तरह से करना है। सभी ध्यान रखें कि करना कितनी बार है, कम से कम 10-10 के स्ट्रोक 3 से 4 राउंड जरूर करें, यानी कि 20-30 टाइम्स जरूर से जरूर करें। और धीरे धीरे अभ्यास होने पर 15 और 20 स्ट्रोक पर भी जा सकते हैं, एक बार में 20 स्ट्रोक भी लगा सकते हैं सीधा। हाँ, इसमें सावधानी ये रखनी है, जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर रहता है, हाई बीपी रहता है, वो लोग इसको सहज रूप से करें और धीरे से करें। इस तरह से इस तरह से करें, ठीक है। जो युवा साथी हैं, युवा जितने भी लोग हैं हमारे, वो लोग थोड़ा सा स्पीड के साथ इसको कर सकते हैं। तो ये तो हो गया दोस्तों प्राणायाम, इसको बोलते हैं भस्त्रिका प्राणायाम। दूसरा, हम लोगों ने, क्योंकि योग और आयुर्वेद का हमारा विषय रहा है शुरू से ही, और अनेकों अपने चैनल पर आप देखते होंगे वैद्य विराज या अनेक वैद्यों को, तो इसमें हम लोग कोल्ड कफ ना हो किसी भी घर में, एक भारत के वैद्य ने ये एक आयुर्वेदिक टी बनाई है, इसको बोलते हैं सप्तला आयुर्वेदिक टी। सप्तला यानी कि जो सप्त धातुओं की पुष्टि करे, रोग प्रतिरोधक क्षमता है। ये जो टॉनिक है रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाएगा, और साथ साथ में हल्का सा वेदर चेंज होते ही जिन बच्चों को कोल्ड कफ होता है, मैं दावे के साथ कह सकता हूं, अगर 3 से 4 दिन वो बच्चे पी लेंगे तो कोल्ड कफ नहीं होगा उस सीजन में। और ये प्राणायाम अगर करेंगे तो साथ साथ में जो रोग प्रतिरोधक क्षमता जो बढ़ेगी, उसका अलग ही जो है मजा है फिर। तो आप सभी जो भी इच्छुक हैं, चैनल से संपर्क करके इस आयुर्वेदिक टी को मंगा सकते हैं। और कोल्ड कफ से हम कैसे बचे रहें हमेशा के लिए मैंने बताया है, इस प्राणायाम को आप जरूर से जरूर करें। और किसी भी सज्जन को अगर कोई भी डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो आप हमारी वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करें, अपना क्वेश्चन जरूर लिखें, आपको उसका उत्तर जरूर मिलेगा, अच्छे से मिलेगा। नमस्ते।